देश और दुनिया की हर खबर से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और दबाएं ये बेल आइकॉन ताकि हर लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंच सके सबसे पहले। हज मुसलमानों की जिंदगी का एक जरूरी काम। इस्लाम के 5 सिद्धांतों में से एक। हज यात्रा हर मुसलमान को अपनी जिंदगी में एक बार करनी जरूरी है, अगर वो ऐसा करने में समर्थ है तो। हज काबा का तवाफ परिक्रमा करके होता है, जो कि सऊदी अरब के शहर मक्का में है। दुनिया भर के लाखों मुसलमान हर साल वहां पहुंचते हैं। हज कंप्लीट करने में 5 दिन लगते हैं, जिस दौरान कई रस्में पूरी करनी होती हैं। इन्हीं में से एक होती है कुर्बानी की रस्म। हर साल इंडिया से 1 लाख मुसलमान हज करने मक्का जाते हैं। हज तभी पूरा होता है जब वहां मुसलमान पूरी इबादत करने के बाद किसी जानवर की कुर्बानी दे देते हैं, और ऐसा हर हाजी को करना होता है। जिन जानवरों की कुर्बानी की जाती है उनमें बकरा, भेड़ और ऊंट शामिल होते हैं। जिस दिन ये कुर्बानी वहां होती है वो दिन ईद उल अजहा यानी बकरीद होती है। साल 2016 में हाजियों की संख्या 15 लाख थी, यानी 15 लाख जानवर काटे गए। सऊदी अरब के हज और उम्रा मामलों के निदेशक अब्देलमजीद मोहम्मद अल अफगानी ने मीडिया को बताया है कि इस साल 20 लाख हाजियों के यहां पहुंचने की उम्मीद है। अगर ऐसा होता है तो फिर 20 लाख जानवरों की कुर्बानी होगी। 20 लाख जानवर बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। अगर इतने जानवर कटेंगे तो उनका मीट कितना होगा। सवाल मन में आता है कि इतने जानवर कटने के बाद कहाँ चले जाते हैं, क्या होता है इतने मीट का, और जहाँ कटते हैं वहाँ तो खून ही खून नजर आता होगा। शरीयत के मुताबिक जिस जानवर की कुर्बानी की जाती है उसके 3 हिस्सों में 2 हिस्से मीट गरीबों में बांटना होता है, और 1 हिस्सा कुर्बानी करने वाला खुद खा सकते हैं। लेकिन जो हज करने गया है न वो 1 हिस्सा मीट खुद खा सकता है, और नहीं वहाँ मौजूद गरीब लोग इतना ढेर सारा मीट एक साथ कटने पर खा सकते हैं। ऐसे में जब तक कोई खास व्यवस्था नहीं थी तो बहुत सारा मीट पड़ा रह जाता था। दशकों पहले इन जानवरों को जमीन में दफन कर दिया जाता था, क्योंकि ज्यादा वक्त तक उसको गर्मी की वजह से रखा भी नहीं जा सकता था। हज के दौरान वहाँ तापमान करीब 40 सेकंड भी ऊपर होता है, लेकिन अब इस मीट को ठिकाने लगाने के इंतजाम कर लिए गए हैं। साथ ही वो तरीके भी जिससे वहाँ गंदगी न फैले, खून ही खून न दिखाई दे।